बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। अली हम साहब की खिदमत में हाजिर है। आज हम बनाएंगे सूजी का हलवा। तो चलिए देखते हैं ये किस तरह बनाया जाता है। इसके लिए हमें किन किन चीज़ों की ज़रूरत है। एक पा सूजी ली है और एक पा चीनी, गरी, किशमिश और बादाम। बादाम जो है 4 से 5 घंटे पहले भिगो दिए थे और इसका छिलका जो वो उतार लिया है। तो अब सूजी के मुताबिक ही चीनी लेनी है और उसके मुताबिक घी लेना है। जितनी सूजी उतनी चीनी लेनी है और उतना ही घी लेना है। तो आप ऑयल भी इस्तेमाल कर सकते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। गरी है जो उसको बारीक कर लेंगे। कढ़ाई को चूल्हे पे चढ़ा लेंगे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। कढ़ाई में घी जो है वो डाल लिया। अब चूल्हे में आग जला लेंगे। घी हमारा गर्म हो चुका है और अब इसमें सूजी जो है वो शामिल कर लेंगे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। और सूजी को घी में अच्छी तरह भून लेना है कि जब तक ये गोल्डन ब्राउन ना हो जाए तब तक इसे भूनना है। और दोस्तों, अगर आपको हमारी ये वीडियो पसंद आए लाइक करें, कमेंट करें, दोस्तों और फैमिली मेम्बर के साथ शेयर करें और हमारा चैनल सब्सक्राइब कर लें ताकि मज़ीद नहीं आने वाली वीडियो जो आपको टाइम पर मिल सके। और यहाँ पर सूजी को अच्छी तरह भून लेना है और चम्मच जो साथ में चलाते रहना। ये देखें रंग जो तब्दील होना शुरू हो चुका है। यहाँ पर ही आप जितना इसे ब्राउन करना चाहें कर सकते हैं। 3 से 4 मिनट और भूनेंगे तकरीबन, तो इसका रंग जो है वो गोल्डन ब्राउन हो जाएगा। अल्हम्दुलिल्लाह सूजी जो है वो हमारी ब्राउन हो चुकी है। ये देख। और अब इसमें पानी शामिल कर देंगे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। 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 पानी जो है वो हमने डाल लिया और यहाँ पर साथ में जो है चीनी जो है वो शामिल कर देंगे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। और पानी के खुशक होने तक इसे पकाएंगे। यहाँ पर चम्मच वो हल्के हल्के चलाते रहेंगे। सूजी 2 से 3 मिनट हल्की आंच पर पकने देंगे इसे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। किशमिश डाल लेंगे।
बादाम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। गरी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मिक्स कर लेंगे। और थोड़ी देर के लिए भून लेंगे इसे। अल्हम्दुलिल्लाह सूजी का हलवा जो है बिल्कुल तैयार हो चुका है। चूल्हे को बंद कर दें। अल्हम्दुलिल्लाह हलवा जो है बहुत ही कलरफुल और मज़ेदार तैयार हुआ है। ये देखिए सारे हमारी मुकम्मल डिश जो है वो तैयार हो चुकी है। अगर आपको हमारी ये वीडियो पसंद आए लाइक करें, कमेंट करें, दोस्तों और फैमिली मेम्बर के साथ शेयर करें और हमारा चैनल सब्सक्राइब कर लें ताकि मज़ीद नई आने वाली वीडियो आपको टाइम पर मिल सके। और इसके साथ ही हमजा को दीजिए इजाज़त। अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा, दुआओं में याद रखिएगा। अल्लाह हाफ़िज़।